वह मुझे कभी प्राप्त कर नहीं कर सकता। तब उन गोपियों ने अपनी दृष्टि श्याम जी के मुखमंडल पर डालकर मुस्कुराने लगी और ऐसी प्रीत भरी कि अपनी नग्न होने की अवस्था को भूल गई और भगवान श्री कृष्ण उनकी निश्चल प्रीति को देखकर अत्यंत प्रसन्न हुए तथा उनके वस्त्रों को देने के पश्चात प्रसन्न मुख से कहने लगे, हे गोपियाँ, जल में वरुण देव का निवास होता है, अतः नग्न होकर स्नान करने से समस्त पुण्य नष्ट हो जाते हैं। भविष्य में इस तरह नग्न होकर स्नान कभी मत करना। श्री हरण का वृतांत सुनाते हुए श्री सुखदेव जी बोले, हे राजन, इस संसार सागर के जल में कंठ तक डूबे हुए हैं। प्रभु की प्राप्ति के लिए जल रूपी पर्दे को हटाने के पश्चात ही प्रभु के दर्शन होते हैं। माया रूपी पर्दा ही ब्रह्म और आत्मा के एकाकार होने में बाधक है। भगवान की सिद्धिप अलौकिक लीला का श्रवण जो प्राणी शुद्ध मन से करता है उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। श्री सुखदेव जी बोले, हे राजा परीक्षित, एक दिन ग्वाल बाल के संग श्री कन्हैया जी गौ को चढ़ने के लिए हाँक कर खेलने में मग्न हो गए। खेलते खेलते अत्यधिक समय व्यतीत हो गया। तब मुख्य भूख की ज्वाला से अत्यधिक व्याकुल होकर कहने लगे, हे कन्हैया, आपके संग खेलने लगे, अचानक फिर बड़े जोर की भूख लग रही है। तब श्री नंद नंदन कहने लगे, हे सखाओं, यहाँ से थोड़ी दूर पर मथुरा के ब्राह्मण कंस के भय से वन में छिपकर यज्ञ कर रहे हैं। तुम लोग वहाँ जाकर कहना, हमें बलराम जी और श्री कृष्ण जी ने भोजन लाने के लिए भेजा है, हमें थोड़ा सा भात दे दो। भगवान श्री कृष्ण जी की आज्ञा मानकर वे ग्वाल बाल यज्ञ कर रहे ब्राह्मणों से जाकर कहा, बलराम जी एवं कन्हैया जी ने हमें भेजा है, वह यहाँ से थोड़ी दूरी पर गाय चरा रहे हैं, उन्हें अति भूख लगी है। ग्वाल बालों के वचन सुनकर एक ब्राह्मण ने कहा, बालको, हमने यह भोजन यज्ञ देवताओं के लिए प्रसाद किया है, अतः जब तक देवताओं को भोजन का भाग प्रसाद के रूप में नहीं चढ़ा जाते तब तक इसमें से नहीं निकाल सकते। ब्राह्मणों के वचन सुन ग्वाल बाल निराश होकर लौट आए और श्री कृष्ण जी से कहने लगे। तब भगवान श्री कृष्ण जी बोले, हे प्यारे सखाओं, ब्राह्मणों ने भोजन नहीं किया तो क्या हुआ, ये सब वेदवाणी है। उन्होंने मेरी परीक्षा ली है कि मैं उनके यज्ञ की रक्षा करता हूँ या नहीं। फिर प्रकार निराश क्यों होते हो? इस बार तुम सब ब्राह्मण पत्नियों से कहो, वे अवश्य भोजन देंगी।